Good morning, guys, and we'll continue with where we left last time. I have completed question number 31, so I'll continue with question number 32 with you. Question number 32. Replacement pe chal rahe the hum. Thoda bahut replacement ka flavor is question mein bhi hai. Have a look. Avon Chemicals Company Limited is presently paying an outside firm rupee 1 per gallon to dispose the waste material resulting from its manufacturing operations. The normal operating capacity, the waste is about 40,000 gallons per year. After spending rupee 40,000 on research, the company discovered that waste could be sold for 15 per gallon if processed further. Additional processing would, however, require an investment of 6 lakh in equipment, which would have estimated life of 5 years and no salvage value. Depreciation would be computed by reducing balance method at 25%. There are no other assets required. Full stop. Expects for the cost incurred in advertising, rupee 20,000 per year. No change in the present selling and administration expenses is expected if the new product is sold. The details of additional processing cost are as follows. Variable cost, rupee 5 per gallon of the waste put into the process. Fix, excluding depreciation, rupee 30,000 per year. In costing the new product, general factory overheads will be allocated at the rate of 1 per gallon. There will be no losses in processing, and it is assumed that all the waste processed in a given year will be sold in that very year. Waste that is not processed further will be disposed at a present value of rupee 1 per gallon. Estimates indicate that 30,000 gallons of the new product could be sold each year. The management is confronted with the choice of disposing of the waste or processing it further and selling it. Seeks your advice. Which alternative would you recommend? Assume that firm's cost of capital is 15% and it pays on an average 35% on its income. Full stop. Class question. Technically. Question ka framework kya hai yahan pe? Agar pehle paragraph se hum start kare to. Avon Chemicals Limited is presently paying an outside firm rupee 1 per gallon to dispose of the waste material resulting from its manufacturing operations. At normal operating capacity, the waste is 40,000 gallons per year. Now, the company is named as Avon Chemicals. Currently, wo log ek product bana rahe jahan se waste mil raha unhe. Aur wo waste ko unhe dispose karna pad raha hai. And the disposal cost, to dispose of that waste, hum 1 rupiah de rahe. So, we are paying 1 rupee per gallon to dispose the waste. Correct? Next. After spending rupee 40,000 on research, the company discovered that waste could be sold at rupee 15 per gallon if it is processed further. A very good genuine idea. Ke hum log waste ko process karte hain aur wo processing karne ke baad hum use bechte hain. The genuine idea. Filhal waste hai. हम पे कर रहे हैं उसको डिस्पोज कराने के लिए. नाउ दिस इज सेइंग कि हम उसे डिस्पोज नहीं करें, हम उसे प्रोसेस करें और उसे बेच सकते हैं. जहाँ पे हम पैसा दे रहे हैं उसे डिस्पोज करने के लिए, वहाँ से हम पैसा कमा सकते हैं. दिस इज अ वेरी गुड आइडिया. बट फर्स्ट पॉइंट, आफ्टर स्पेंडिंग 40,000 ऑन रिसर्च. सो पहले तो एक रिसर्च में उन्होंने 40,000 स्पेंड किया है. नाउ दिस रिसर्च बेसिकली इज कंसिडर्ड एज संक कॉस्ट while calculating or while deciding on capital budgeting. Sunk ka matlab one-time cost. And any sunk cost should not be considered while taking capital budgeting decisions. Should not be considered while taking capital budgeting decisions. That means we should not consider the cost of 40,000 while taking this decision. Bhool jao ise aap. Sunk cost hai ye. Continue karte hai. Additional processing, however, requires an investment of 6 lakh in the new equipment, which would have an estimated life of 5 years and no salvage value. अभी ये processing करने के लिए एक नया equipment लेना है, 6 लाख का है, 5 year life है, no salvage value. Depreciation would be computed on reducing balance method at 25% and there are no other assets required. Expect for the cost incurred in advertising, that is 20,000 per year. हर साल हमें advertisement पे 20,000 spend करना. No change in present selling and administration expenses are expected if new product is sold. अभी एक नया product बन गया हमारे लिए, इसको बेचेंगे तो कोई extra खर्चा नहीं है. But advertisement extra lagega 20,000 ka. The details of additional processing cost will be as follows.
प्रोडक्ट प्रोसेस करने का, फर्स्ट वन, वेरिएबल कॉस्ट 5 पर गैलन पुट इनटू प्रोसेस, फिक्स कॉस्ट एक्सक्लूडिंग डेप्री 30,000 पर ईयर. इन कॉस्टिंग द न्यू प्रोडक्ट जनरल फैक्ट्री ओवरहेड्स विल बी अलोकेटेड एट द रेट ऑफ रुपी 1 पर गैलन. जनरल फैक्ट्री ओवरहेड्स अलोकेटेड. डू यू रिमेंबर, अलोकेशन नहीं लेते हम कैपिटल बजटिंग में. हम लोग ने एक क्वेश्चन किया है, इफ यू रिमेंबर, दैट वॉज एमएनपी लिमिटेड, जहाँ पे उन्होंने कहा था फैक्ट्री ओवरहेड्स अलोकेटेड, जनरल अलोकेशन नहीं कंसिडर करना. ये प्रोजेक्ट के एक्सपेंसेस है ही नहीं, ये एक्सपेंसेस किसी और के थे और वो ये प्रोजेक्ट को अलोकेट कर रहे हैं. हम उसको कंसिडर नहीं करेंगे वाइल टेकिंग कैपिटल बजटिंग डिसीजंस. नो, कंटिन्यू. There will be no losses in processing and it is assumed that all the waste processed in a given year will be sold in that very year. Waste that is not processed further will have to be disposed of at a present rate of rupee 1 per gallon. Estimate indicates that 30,000 gallons of the product can be sold. अभी basically हम 40,000 gallons waste produce कर रहे थे, उसमें से 30,000 को हम process करके बेच सकते हैं, तो अभी भी वो 10,000 gallons हमको dispose करने पड़ेंगे. The management is confronted with the choice of disposing of the asset or processing it further and selling it. Seeks your advice. Which alternative would you recommend? Assume that firms, which alternative would you recommend? Matlab, would you continue disposing of the waste or would you take a new task of producing the new product and selling it? Iska NPV nikalna. Differential NPV nikalenge hum. To calculation apni. Question number 32. NPV ka calculation karna hai. फॉर्मूला सिंपल है, पीवी इनफ्लो माइनस पीवी आउटफ्लो. सो इनफ्लो में 1 रिकरिंग इनफ्लो, 2 आई गेस सैल्वेज वैल्यू ऑफ असेट है आपके पास. दे सेड सैल्वेज वैल्यू इज निल, बट आर दे सेइंग डेप्रिसिएशन इज डब्ल्यूडीवी वॉस, सो वील हैव अ डब्ल्यूडीवी का मतलब विल हैव सैल्वेज वैल्यू. And third, working capital की कहानी नहीं दिख रही है. So PV outflow, first one, cost of the asset. So PV inflow minus PV outflow will be getting something that is known as NPV. And if NPV is positive, we should go ahead with the project of replacement. If NPV is negative, we should not go ahead with the replacement of the project. एकदम करेक्ट, टू गुड. नाउ थिंग्स दैट यू नीड टू कंसिडर, टेक इट स्लो. फर्स्ट, नोट्स हम बाद में लिख देंगे. एक सिंपल सी चीज कर रहा हूं, कॉस्ट ऑफ द असेट इज द अमाउंट ऑन द कॉस्ट ऑफ द असेट रुपीज 6 लाख. चलो, तो कॉस्ट ऑफ द असेट आ गया हमारा यहां पे 6 लाख. रिकरिंग इनफ्लोज की बात करेंगे. वर्किंग नोट नंबर 1, वर्किंग नोट नंबर 1, रिकरिंग इनफ्लो. फर्स्ट वन, 30,000 gallons ऑफ वेस्ट विल बी प्रोड्यूस एंड सोल्ड. सो यूनिट्स की हम बात करें तो वी आर डीलिंग विद 30,000 यूनिट्स, करेक्ट है. सेकेंड, सेलिंग प्राइस. What is the selling price of the product that they are selling? We can sell it at 15 rupee per unit. So selling price, or I would rather say revenue in that case, is 15 plus 1, that is 16, not 15. Now what is this 1? Very important to note. New product banayenge to 15 rupee mein bikega. But uska matlab hai ki hum waste dispose nahi karenge. आज तक हम लोग क्या कर रहे थे, वी वर डिस्पोजिंग द वेस्ट, एंड नाउ व्हाट आर वी गोइंग टू डू, वी विल नॉट डिस्पोज द वेस्ट, करेक्ट ना. तो पहले आज तक हम जो 1 रुपया खर्चा कर रहे थे वेस्ट डिस्पोज करने के लिए, वो 1 रुपया बच जाएगा. तो 1 रुपया बचा प्लस 15 रुपया बेचने से आया, तो हमें रेवेन्यू कितने का मिलेगा, 16 था. अच्छा, सेकेंड, पहले हम 40,000 यूनिट्स डिस्पोज कर रहे थे, अभी हम 30,000 यूनिट्स को प्रोसेस करके बेचेंगे, तो 10,000 यूनिट्स अभी भी डिस्पोज होने वाले, बट वो तो डिफरेंशियल नहीं हुआ ना, वो तो कॉमन निकल गया, तो वो तो कॉस्ट हम यहाँ पे कंसिडर ही नहीं करेंगे. पहले हम 40,000 डिस्पोज कर रहे थे, अभी हम 10,000 डिस्पोज कर रहे थे, तो वो कॉमन है. डिफरेंस क्या है, 30,000 यूनिट्स हम डिस्पोज नहीं करेंगे और बेचेंगे, 30,000 यूनिट्स हम डिस्पोज नहीं करेंगे और हम बेचेंगे.
मतलब आई एम गोइंग टू सेव रुपी वन ऑन नॉन डिस्पोजल एंड आई एम गोना अर्न रुपी 15 ऑन द सेल. दैट मीन्स आई एम गोइंग टू अर्न 16 रुपीज. आर वी क्लियर विद दैट वन? 16 रुपी विल बी माई सेलिंग प्राइस और रेवेन्यू लेस द वेरिएबल कॉस्ट. इफ आई एम नॉट रॉन्ग दे आर टेलिंग मी द वेरिएबल कॉस्ट इज वॉट 5. Yes, 5. So 11 is contribution, है ना? And 30,000 units into 11, मतलब 11 into 30,000 units is equal to the calculations, please. 30,000 units into 11, I'm getting 3,30,000 as my contribution. 3,30,000. इसी से कंटिन्यू करूंगा. लेस फिक्स कॉस्ट दे सेड एक्सक्लूडिंग डेप्रिशिएशन, लेस एडवर्टीजमेंट कॉस्ट एक्स्ट्रा जो लगने वाला है. फिक्स कॉस्ट, हाउ मच इज अ फिक्स कॉस्ट दैट आई विल हैव टू इनकर एक्सक्लूडिंग डेप्रिशिएशन? 30,000. एडवर्टीजमेंट कॉस्ट वॉज 20,000. सो 30,000 इज फिक्स कॉस्ट. एडवर्टीजमेंट कॉस्ट जो एक्स्ट्रा लगने वाला है दैट विल बी 20,000. सो 330 माइनस 33 लाख माइनस 20 इज 2,80,000. What is 2,80,000? NPBDT. और ये NPBDT कितने साल आएगा अपने पास? 5 साल. NPBDT 2,80,000 एक साल, 2,80,000 दो साल, 2,80,000 तीन साल, 2,80,000 for 4 years and 2,80,000 for 5 years. Why am I writing 5 different years? Because we are going to charge depre not on SLM method, but we are going to charge depre on the WDV method. Are you understanding that? Concept समझ रहे आपको? चलो अब हम यहां से कंटिन्यू करेंगे. NPBDT less what? Depreciation. कौन से मेथड से डेप्री चार्ज करना है हम लोग को? WDV. What is the cost of the asset? 6 lakh. Into 25% WDV. I guess the method of depreciation is 25% WDV. Too good. 1,50,000 for the first year. Shortcut सिखाया मैंने आपको. First year का depreciation आ जाए तो फिर second year पे after depreciation rate से multiply करो इसे. मतलब 6 lakh into 25% to 75%. So 150 का 75%. 1,12,500 depreciation into 75%. 84,375 depre into 75%. 63,281 depre into 75%. 47,461 depre. This is depreciation for 5 different years. NPBDT minus depreciation will be NPBT, net profit before tax. Are you understanding this? Too good. चलो उसके बाद कंटिन्यूएशन. NPBDT लेस द डेप्रिशिएशन. तो NPBT लेस क्या करेंगे हम लोग? टैक्स. तो NPAT पे पहुंचेंगे और NPAT में क्या करेंगे हम लोग? ऐड द डेप्रिशिएशन बैक. सो वी विल रीच टू कैश फ्लो. कैश फ्लो को मल्टीप्लाई करेंगे डिस्काउंटिंग फैक्टर के साथ. सो वी विल रीच टू द DCF और यहां पे हमें DCF का टोटल चाहिए. क्लियर? कैलकुलेशन समझ रहे आपको? ओके. डिस्काउंटिंग फैक्टर कितना परसेंट है क्वेश्चन का? 15%. और मैं पहले 15% के फैक्टर लिख रहा हूँ. 1.15 डिवाइड 0.869. सेकेंड ईयर 0.756. थर्ड ईयर 0.656. फोर्थ ईयर 0.572. फिफ्थ ईयर 0.497. इज इट क्लियर? टू गुड. फर्स्ट वन 2,80,000 माइनस 1,50,000. सो BT इज 130. टैक्स आई गेस उन्होंने 35% बोला है. आप कैलकुलेशन देखिए मेरे साथ. तो मैं सीधा 1,30,000 का 65% निकालता हूँ. टैक्स निकाल के क्या करना है क्वेश्चन में? टैक्स की कहीं जरूरत नहीं है हमें.
सो हम कैलकुलेशन किसकी कर रहे हैं सीधे आफ्टर टैक्स, आई डोंट नीड टैक्स. सो इन 2.65 84,500, उस पे 1,50,000 का डेप्री एड बैक कर दो प्लस 1,50,000, आई गेट 234,500 इन 2.869, आई विल गेट 2,03,781. 234,500 इन 2.869 एकदम करेक्ट. सो वन कैलकुलेशन वन शॉट कंटिन्यूअस. सेकेंड 2,80,000 माइनस 1,12,500 167,500 एब्सोल्यूटली नो टैक्सेशन इन 2.65 1,08,875 प्लस 1,12,500 221,375 इन 2.756 167,360 करेक्ट. थर्ड 280 माइनस 84,375 1,95,625 इन 2.65 इज 1,27,156 प्लस 84,375 211,531 into 0.656 1,38,765 got it. Next year 2,80,000 minus 63,281 216,719 into 0.65 148,67 plus 63,281 plus 63,281 204 148 multiplied by 0.572 I'm getting answer 116,773. Next one 2,80,000 minus 47,461 232,539 No taxation is 36.5% 1,51,150 plus 47,461 plus 47,461 1,98,611 into 0.497 Answer comes to 98,710. Total 98,710 plus 116,773 plus 138,765 plus 167,360 plus 203,781. I'm getting 7,25,389. Got that. एकदम सिंपल है. 16 का कॉन्सेप्ट समझना था बहुत इंपॉर्टेंट था हमारे लिए. 15 हमें सेल से मिल रहा है, 1 हमारा जो बच रहा है, और 10,000 पे जो 1 दे रहे हैं, पहले 40 पे दे रहे थे, अब 10 पे दे रहे हैं, सो डिफरेंशियल खाली 30 का निकलेगा. चलो 7,25,389. बैक टू द स्टेटमेंट. रिकरिंग इनफ्लो वर्किंग नोट नंबर 1 7,25,389. एकदम क्लियर. टू गुड. वर्किंग नोट नंबर 2 सैलवेज वैल्यू ऑफ द एसेट. सो लेट्स नॉट फॉरगेट दैट वी हैव गॉट समथिंग दैट इज नोन एज सैलवेज वैल्यू ऑफ द एसेट. 2 सैलवेज वैल्यू इज स्क्रैप वैल्यू विच इज निल लेस द WDV ऑफ द एसेट. WDV तो होगा ना, बिकॉज डेप्रिशिएशन आप 25% WDV चार्ज कर रहे थे. कॉस्ट ऑफ द एसेट 6,00,000 था, हम डेप्री 25% चार्ज कर रहे थे, आफ्टर डेप्री 75%.
फर्स्ट ईयर का वैल्यू 450 मिल रहा है आफ्टर डेप्री, मुझे फिफ्थ ईयर का आफ्टर डेप्री वैल्यू चाहिए 450 इंटू 0.75, सेकेंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ आई एम गेटिंग एन आंसर ऑफ 1,42,383. एक बार आप भी चेक कर लो, 6 लाख इंटू 0.75 इंटू 0.75 इंटू 0.75 इंटू 0.75 इंटू 0.75 1,42,383. सो आई एम इंकरिंग अ लॉस ऑफ 1,42,383 का क्या हो गया लॉस, करेक्ट? टू गुड, सो दैट्स द लॉस. उस पर टैक्स बचेगा अपना इंटू 0.35% टैक्स बचेगा अपना 49,834. सो बॉस माई सैलवेज विल बी इक्वल टू 0 प्लस 49,834 इज 49,834 आफ्टर 5 years. सो 5 साल के बाद फिफ्थ ईयर का फैक्टर इनटू 0.497. 49,834 इनटू 0.497 इज इक्वल टू 24,768. मैं सारे डेसिमल्स को राउंड ऑफ कर रहा हूँ. 24,768 इज माई सैलवेज वैल्यू. समझा गाइस? ये लोग कह रहे हैं कि मशीन को बेच सकते जीरो में, ठीक है, पर इसका डब्ल्यू डी वी वैल्यू तो है ना हमारे पास, बिकॉज डब्ल्यू डी वी डेप्रीशिएशन डब्ल्यू डी वी से चार्ज किया था. अगर डेप्री एस एल एम से चार्ज किया हो ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट वी आर चार्जिंग डेप्रीशिएशन एज पर डब्ल्यू डी वी. सो द वैल्यू नाउ आई गेट इज 142,383. उस पर टैक्स, तो सैलवेज वैल्यू 24,768. चलो 24,768 + 7,25,389 7,50,157 - 6,1,50,157 आंसर इज येस आई शुड गो अहेड विद द प्रोजेक्ट. दैट मीन्स आई शुड स्टॉप डिस्पोजिंग ऑफ द वेस्ट एंड आई शुड स्टार्ट working on this. Assumptions, or we can say notes. Note number one, that research expenditure is not taken into consideration. General allocation is also not taken into consideration. Are we clear? Pakka? Chalo, copyright from the beginning.
So guys, are we done with that? Too good. Chalo, we go to next question. That is question number 33. Too good. अभी ये जो question है ना guys, ये एक अलग concept है. अब तक हम लोग क्या कर रहे थे? Replacement. So we are going ahead from the replacement now. We are taking up a new concept. और ये concept है capital rationing पे. Capital rationing का मतलब है कि we have got an amount. हमें invest करना है. और हमारे सामने 5-6 projects हैं, तो हम सबसे best project select करेंगे. That is known as capital rationing. तो कौन से projects best है और कौन से projects हमें select करना है, वो हमें decide करना है. Correct है? Have a look at this question. First one. Ventures Limited has rupee 30 lakh available for investment in capital projects. In the opinion, or it has the opinion of making investment in project 1, 2, 3, 4. Each project is entirely independent and a useful life of 5 years. So, first thing एकदम clear हो जाता है capital rationing में. हमारे पास 30 lakhs है invest करने के लिए और हमारे सामने ये 4 project है, 1, 2, 3, 4, ये 4 projects में से हमें investments करनी है. Each project is independent and every project has a life of 5 years. The expected present value of cash flows from the project are as follows. Present value of cash flows, मतलब PV cash flows ही दिए, best है. Project 1, 2, 3, 4. Initial outlay, present value of cash inflows. 1, 2, 3, 4. Outflow, inflow दोनों दिया है. NPV calculation करना बहुत simple है. अगर 1 की बात करें तो inflow 10, outflow 8, NPV 2. Project 2, project 3, similarly. Next, which of the above investments should be undertaken? Assume that cost of capital is 12% and risk-free rate is 10% per annum. Given compounded sum of rupee 1 at 10% in 5 years is rupee 1.611 and discounting factor of 1 at 12% for 5 years is 0.567. Assume A, that project is fully divisible and B, projects are not divisible. अच्छा, दो केसेस पे हमें सॉल्यूशन बनाना है. फर्स्ट सॉल्यूशन, प्रोजेक्ट्स आर डिविजिबल, एंड सेकंड सॉल्यूशन, व्हेन प्रोजेक्ट्स आर नॉट डिविजिबल. मैं आपको समझाऊंगा इसका मतलब क्या है, बट हैव अ लुक एट दिस. एकदम आराम से कैलकुलेशंस करते हूँ. सो क्वेश्चन नंबर 33 है अपना. नाउ फर्स्ट थिंग्स, पहले चारों प्रोजेक्ट को एनालाइज करते हैं. ए, बी, सी, डी. फर्स्ट वन, प्रोजेक्ट्स इनफ्लो आउटफ्लो एनपीवी. इनफ्लो आउटफ्लो एंड व्हाट? एनपीवी. परफेक्ट है. फर्स्ट वन, प्रोजेक्ट 1, 2, 3, 4. प्रोजेक्ट 1 इनफ्लो 10 लाख, आउटफ्लो 8 लाख, NPV 2 lakh. Project 2, inflow 19 lakhs, outflow 15 lakhs, NPV 4 lakhs. Too good. Next one, Project C, inflow 1140, outflow 7 lakh, 440. Next one, fourth, inflow 20 lakh, outflow 13 lakh, NPV 7 lakh. So this is the analysis of the four projects. Abhi selection kaise karna chahiye? Kaun sa project hum le aur kaun sa project nahi le? NPV wise dekhenge to hume project 4 sabse zyada acha lag raha hai. But the concept is कि selection NPV पे क्यों करें? Because हर एक project का तो अलग अलग inflow है. तो practically concept तो यही कहेगा कि जितना ज़्यादा पैसा डालोगे उतना ज़्यादा inflow आएगा. तो amount wise तो हमने अलग अलग answers मिलेंगे. Project का selection criteria PI रखेंगे हम लोग यहाँ पे. Profitability index, that's a ratio of inflow divided by outflow. Are you understanding? क्यों? सारे project 5 साल के, but सारे projects का inflow same नहीं है. इनफ्लो अलग अलग आ रहा है, आउटफ्लो अलग अलग है. सो मनी, जो पैसा जा रहा है वो अलग अलग लेवल पे. सो द मनी इज गोइंग डिफरेंट. 5 साल है तो कैलकुलेशन पीआई पे.
सो पहले एनपीवी के बाद मैं एक और कॉलम बना रहा हूँ पीआई, दैट इज प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स, और पीआई के बाद रैंक. क्लियर है? सो पीआई फर्स्ट, दैट इज इनफ्लो बाय आउटफ्लो, 10 लाख डिवाइडेड बाय 8 लाख्स, द कैलकुलेशंस. 10 लाख डिवाइडेड बाय 8 लाख, 1.25 पीआई. इनफ्लो 19 डिवाइडेड बाय 15, 1.27. 1140 डिवाइडेड बाय 7 लाख, 1.63. एंड 20 डिवाइडेड बाय 13 लाख्स, 1.59. आई गेस फर्स्ट रैंक प्रोजेक्ट 3 को मिलना चाहिए, सेकेंड रैंक प्रोजेक्ट नंबर 4 को मिलना चाहिए, थर्ड रैंक प्रोजेक्ट नंबर 2 को मिलना चाहिए, एंड फोर्थ रैंक प्रोजेक्ट नंबर 1 को मिलना चाहिए. रैंकिंग समझ रहे हैं आपको? फर्स्ट रैंक, सेकेंड रैंक, थर्ड रैंक एंड द फोर्थ रैंक. करेक्ट है? दिस इज हाउ द इन्वेस्टमेंट शुड टेक प्लेस. अभी इन्होंने हमें आंसर कैलकुलेट करने के लिए कहा है बेस्ड ऑन टू अजम्पशंस. अजम्पशन नंबर 1, प्रोजेक्ट्स आर डिविजिबल. अजम्पशन नंबर 2, प्रोजेक्ट्स आर नॉन डिविजिबल. उसका मतलब क्या है? आई एम पुटिंग अजम्पशन नंबर 1. Assumption number 1, projects are divisible. Now when I say projects are divisible, उसका मतलब है कि हम लोग किसी भी project के अंदर आधा पैसा भी डाल सकते हैं. आधा मतलब the way we want. Project 1, for example, अगर मुझे project 1 लेना है तो 8 लाख का project है ये. तो 8 लाख में से अगर मुझे ये project में 4 लाख भी डालना है तो मैं कर सकता हूँ. That is known as divisible. प्रोजेक्ट्स आर अनडिविजिबल का मतलब है कि मैं आधा पैसा नहीं डाल सकता, वो मुझे पूरा प्रोजेक्ट ही लेना पड़े. फॉर एग्जाम्पल, अगर टीवी खरीदने जा रहे तो उसको नहीं बोलेंगे भाई आधा टीवी दे दे, स्क्रीन दे दे. यू कैन नॉट टेल दैट, है ना? सो वन अजम्पशन है कि प्रोजेक्ट्स आर डिविजिबल, एंड सेकेंड अजम्पशन है कि प्रोजेक्ट्स आर नॉट डिविजिबल. दिस इज हाउ इट वर्क्स. इफ द प्रोजेक्ट्स आर डिविजिबल, 1, 30 लाख्स है मेरे पास प्रोजेक्ट्स. I will say initial investment कितना हो रहा है उस project में, उसका NPV कितना है. सिर्फ 3 calculations, initial investment and NPV. Perfect है? सबसे पहले कौन सा project rank 1 पे था, और I would rather say rank. चलो rank 1 was project number 3. तो project number 3 पे initial investment कितने का, 7 लाख, और आपको एनपीवी कितने का मिलेगा, 4,40,000. इज इट क्लियर? टू गुड. रैंक नंबर 2 इज प्रोजेक्ट नंबर 4. तो रैंक नंबर 2 इज प्रोजेक्ट नंबर 4 के लिए मुझे कितना पैसा चाहिए, 13 लाख्स. भूलना मत कैपिटल रेशनिंग. कितना मैक्सिमम पैसा आपके पास, 30 लाख्स है. 13 लाख्स यहां पे चला गया, मुझे एनपीवी मिलेगा 7 लाख का. एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर? थर्ड, रैंक नंबर 3 इज प्रोजेक्ट नंबर 2. रैंक नंबर 3 इज प्रोजेक्ट नंबर 2. उसके लिए मुझे 15 लाख की जरूरत है, बट बॉयज अपने पास तो सिर्फ 30 लाख है ना. वी हैव गॉट ओनली 30 लाख्स गाइस. 7 एंड 13 कितना चला गया, 20 चला गया. मेरे पास और 10 लाख ही बचा है. बट अजम्पशन अच्छा है दैट प्रोजेक्ट्स आर डिविजिबल. दैट मींस ये प्रोजेक्ट में 15 लाख नहीं है मेरे पास डालने के लिए, तो 10 लाख डाल सकता हूं. सो अगर मैं यहां पे 10 लाख डाल रहा हूं, दैट मींस कैन आई से आई एम पिकिंग अप 2/3 ऑफ द प्रोजेक्ट. 2/3 कैसे? 15 लाख का प्रोजेक्ट था पर मेरे पास सिर्फ 10 लाख था. सो 10/15 इज इक्वल टू नथिंग बट 2/3 ऑफ द प्रोजेक्ट. मैं 2/3 ऑफ द प्रोजेक्ट पिकअप कर रहा हूं. समझ रहे आपको? तो अगर मैं 2/3 ऑफ द प्रोजेक्ट पिकअप कर रहा हूं तो मेरे को एनपीवी भी 2/3 ही मिलेगा. 2/3 ऑफ एनपीवी. एनपीवी प्रोजेक्ट नंबर 2 का 4 लाख था. 4 लाख इंटू 2/3. हाउ मच इज 4 लाख इंटू 2/3? 4 लाख इंटू 2 डिवाइडेड बाई 3. आई एम गेटिंग एन आंसर ऑफ 2 लाख 66,667 प्लस 7 लाख प्लस 4,40,000
आंसर कम्स टू 14,06,667. दैट्स माई एन पी वी ऑफ 30 lakhs इफ द प्रोजेक्ट्स आर डिविजिबल. इफ द प्रोजेक्ट्स आर डिविजिबल. सेकेंड अजम्पशन नंबर टू पे जाते हैं. अजम्पशन नंबर टू, प्रोजेक्ट्स आर नॉट डिविजिबल. प्रोजेक्ट्स आर नॉट डिविजिबल. नाउ व्हाट हैपेंस इफ द प्रोजेक्ट्स आर नॉट डिविजिबल गाइस. फर्स्ट वन, रैंक प्रोजेक्ट आउटफ्लो एनपीवी. रैंक वन प्रोजेक्ट नंबर थ्री आउटफ्लो 7 lakh एनपीवी 4,40,000. रैंक टू प्रोजेक्ट नंबर फोर आउटफ्लो 13 lakh एनपीवी 7 lakh. प्रोजेक्ट नंबर थ्री, रैंक नंबर थ्री इज प्रोजेक्ट नंबर टू. रैंक नंबर थ्री इज प्रोजेक्ट नंबर टू. 15 lakh रुपए चाहिए. अपने पास 15 lakh तो है ही नहीं बॉस, अपने पास सिर्फ 10 lakh है और ये प्रोजेक्ट डिविजिबल नहीं है. दैट मीन्स आई कैन नॉट इन्वेस्ट इन पार्ट्स इन दिस प्रोजेक्ट. सो आई विल नॉट बी एबल टू इन्वेस्ट इन प्रोजेक्ट नंबर टू. सो आई हैव टू स्किप रैंक नंबर थ्री, नहीं इन्वेस्ट कर सकते. आई विल गो टू रैंक नंबर फोर. और रैंक नंबर फोर इज प्रोजेक्ट नंबर वन. 8 lakh रुपए की जरूरत है, 8 lakh है मेरे पास. प्रोजेक्ट नंबर वन 8 lakh and that gives me an NPV of 2 lakh. But that means effectively 7 plus 13 is 20 plus 8 is 28 lakh ka investment kiya maine. 7 to 9, 9 and 4, 14 lakh 40,000 ka NPV aa raha hai mere paas. 28 lakhs ka outflow hai jispe 14 lakh 40,000 ka NPV hai. Correct hai? This is how it works. सो बैलेंस 2 lakhs और बचे और वो 2 lakhs का हम क्या करें. चेक दिस आउट. 2 lakhs दे सेड पैराग्राफ के नीचे. विच ऑफ द अबव इन्वेस्टमेंट शुड बी अंडरटेकन. अज्यूम दैट कॉस्ट ऑफ कैपिटल इज 12% एंड रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट पर एनम इज 10%. दैट मीन्स ये 2 lakh को हम लोग रिस्क फ्री इंटरेस्ट रेट पे इन्वेस्ट कर देते. 28 lakhs के प्रोजेक्ट खरीद लेते और 2 lakh रुपी को हम इन्वेस्ट कर देते रिस्क फ्री एट द रेट 10%. आगे जाके लिखा है गिवन कंपाउंडेड सम ऑफ रुपी 1 एट 10% इन 5 years इज 1.611. व्हाट डू यू मीन बाय दिस. दैट इट मींस टुडे इफ आई इन्वेस्ट 2 lakh रुपी, इंटरेस्ट 10% कंपाउंडेड, इंटरेस्ट 10% कंपाउंडेड इंटरेस्ट ईयर 1, ईयर 2, ईयर 3, ईयर 4, ईयर 5, दिस इज टुडे. तो मेरे को कंपाउंडिंग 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 होके कितना पैसा मिलेगा. कंपाउंडिंग का फैक्टर उन्होंने दिया है 1.1611. मुझे 2 lakhs का 1.611 मिलेगा. मतलब मुझे 5 साल के बाद यहां से 2 lakh इंटू 1.611 इज इक्वल टू 3,22,200 मिलेगा 5 साल के बाद. 5 साल के बाद, पर कब मिल रहा है ये 5 साल के बाद. इसका प्रेजेंट वैल्यू कितना होगा. तो इसको हम फिर से प्रेजेंट वैल्यू पे लेके आएंगे और प्रेजेंट वैल्यू कितना रेट पे चल रहा है. द एसेट कॉस्ट ऑफ कैपिटल इज 12% एंड प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर इज 0.567. सो इनटू 0.567 पहले क्या किया हम लोग ने, ये 2 lakh को कंपाउंडिंग रेट पे आगे ढकेल दिया. अब हम उसको 12% से खींच के वापस लेके आ रहे हैं. सो 322 इंटू 0.567 इफेक्टिवली मेरे हाथ में 1,13,400 आ रहा है. 1,13,400. चेक दैट आउट. कैलकुलेशन में कोई गलत किया मैंने शायद. 322,200 इंटू 0.567 सॉरी 1,82,687 मीन्स आप 2 lakh रुपया जो इन्वेस्ट करोगे उसका 5 साल के बाद का एनपीवी होगा 1,82,687. इफेक्टिवली यू आर नॉट गेनिंग मनी, यू आर लूजिंग मनी ऑन दिस.
एंड प्लीज डोंट थिंक इन योर माइंड कि पैसा इन्वेस्ट ही नहीं करो सर 2 लाख ही होता ना. नहीं बॉस, अगर ये 2 लाख को इन्वेस्ट नहीं करते तो 5 साल के बाद भी ये 2 लाख, उसको हम 0.567 से डिस्काउंट तो कराते ही कराते ना. तो 2 लाख इंटू 0.567 करते ना आप, तो आपके पास 1,13,400 आता, जो मैंने यहाँ पे मिस्टेक से लिख दिया था. 1,13,400 अगर 2 लाख होता. हमें उसे इन्वेस्ट करना है और हमें उसे डिस्काउंट कराना है. एक्चुअली लूज आउट क्यों कर रहे पता, बिकॉज जो कंपाउंडिंग हो रही है ना वो 10% से हो रही है. मतलब हमने पैसा इन्वेस्ट किया 10% से, बट डिस्काउंटिंग जो इकोनॉमी की डिस्काउंटिंग चल रही है वो 12%. कंपाउंडिंग 10 से हुआ, खींच के 12 से लेके आए, तो पैसा घुमा दिया हम लोग ने 2% बीच में. बट एनीवेज, नाउ इफेक्टिव योर फाइनल आंसर इज 30 लाख रुपी ऑफ इन्वेस्टेड मनी विल गिव यू एन एनपीवी ऑफ 1440 एंड विल गिव यू एन एनपीवी. हम लोग थर्ड कॉलम पे एनपीवी लिख रहे हैं ना. 13 लाख 440 प्लस 7 लाख प्लस 2 लाख 1340 हो रहा है, नॉट 1440. एंड दिस इज नेट प्रेजेंट वैल्यू. तो यहां पे नेट प्रेजेंट वैल्यू होगा आपका 2 लाख माइनस 182,687. This is NPV. NPV is what? Inflow minus outflow. So inflow minus outflow, 2 lakh. Outflow was 2 lakh minus 182,687. I'm losing out 17,313. Correct? Ja rahe calculation ke andar abhi. Okay. Now minus 1340. I'm getting an answer of 13,22,000. 687 NPV. 30 lakh इन्वेस्ट करो तो 13,22,687 का NPV कमाओगे आप. प्रोजेक्ट्स आर नॉट डिविजिबल, प्रोजेक्ट्स आर डिविजिबल. और चॉइस ये नहीं था कि हम कौन से ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे. ये तो बेसिकली अगर प्रोजेक्ट डिविजिबल है तो डेफिनेटली आप ऑप्शन नंबर 1 के साथ जाओगे, और प्रोजेक्ट अगर नॉट डिविजिबल है तो आप ऑप्शन नंबर 2 के साथ जाओगे. सेंस क्लियर? टू गुड, कॉपी इट. एक और क्वेश्चन है मेरे पास कैपिटल रेशनिंग पे, पहले ये कॉपी कर लो फिर हम आगे जाते हैं.
So we have seen question number 33. We'll go ahead with question number 34 now. Same concept pe chal rahe, that is capital rationing. Alpha Limited is considering 5 capital project for the year 2010. The company is financed by equity entirely and its cost of capital is 12%. The expected cash flows of the project are project 5 A, B, C, D, E 2010 outflows, 2011 project A inflow, brackets likha hai wo sare outflows hai, 2012-2013. All projects are divisible. Too good. That is, size of investment can be reduced if necessary in relation to the availability of the funds. Clear? All projects are divisible. Matlab agar kisi project mein hame thoda aadha paisa dalna hai, toh we can do that. None of the projects can be delayed or undertaken more than once. Calculate which project Alpha should undertake if capital available for investment is limited to 110,000 in year 2010 and no limitations in the subsequent year. That means 2010 mein hamare paas 110,000 hai aur uske aage ke years mein koi bhi limitations nahi hai. Matlab agar hame 2011 mein kitna bhi paisa chahiye sab milega aapko. Use the PV factors as 2000 ka 1, 2010 ka, 2011, 2012, 2013. Sabke PV factors diye ho gaye. Aur hame decide karna hai ki hame kaun sa project lena chahiye. Would your answer be different if the projects are indivisible and full utilization of budget is a primary concern in decision making? Will your answer be different if the projects are indivisible? Answer is yes, your answer will be different na. Us pe check karenge hum log. Continuation, solution banana. First of all, kitne projects hai hamare paas? 5. Now, if you notice in this 5 projects, project number A, B, C, D, E mein, project D pe to first year pe koi bhi outflow chahiye hi nahi hame. So, outflow is needed in project number A, B, C and E. And first year ka limitation hai 110,000. बट सेकेंड ईयर से हमारे पास कोई भी लिमिटेशन नहीं है. सेकेंड ईयर जी जान के अपने पास बहुत पैसा है. फर्स्ट ईयर में देयर इज अ लिमिटेशन ऑफ 110,000. करेक्ट ना? सो हम इस पे आगे काम करेंगे. फर्स्ट ईयर की कहानी छोड़ दो. डी कैन आई से इंडिपेंडेंटली इवैल्यूएट होगा बिकॉज फर्स्ट ईयर में तो उसमें कोई पैसा ही नहीं चाहिए. तो हम डी को ऑटोमेटिक सिलेक्ट कर सकते हैं. सेकेंड ईयर में उसमें 90 लाख की जरूरत है. वी कैन टेक अप बट इंडिपेंडेंट इवैल्यूएशन इन द सेंस कि अगर वो पॉजिटिव है तो हम उसे पिकअप कर लेंगे, अगर वो नेगेटिव जा रहा है तो हम उसे पिकअप नहीं करेंगे. सो डी गोज बाय ऑटोमेटिक सिलेक्शन. ए बी सी और ई में अभी कंपैरिजन करना है हमें 110,000 इन्वेस्ट करने के लिए. हैव अ लुक एट दिस. आगे जाए. चलिए question number I guess we were solving is 34. पहले मैं सिर्फ project D का evaluation कर रहा हूँ. अगर project D positive NPV दिखाता है तो answer is yes because first year में तो उसमें कोई पैसा चाहिए नहीं. और हमारा जो rationing का problem है ना वो first year में हमारे पास 110,000 है but second year से तो unlimited money. So project D की evaluation कर रहा हूँ. independent evaluation चल रही है. प्रोजेक्ट डी पीवी इनफ्लोस. प्रोजेक्ट डी का पीवी इनफ्लोस कब आ रहा है हमारे पास? 2012 और 2013 में. सो 2012 55 एंड 2012 का फैक्टर है 0.80. सो पीवी इनफ्लोस 55 इंटू 0.8 एंड 65 इंटू 0.71. 55 into 0.8, 65 into 71 minus PV outflow. First year में कोई outflow नहीं. 2011 में outflow चाहिए 90 into 0.89. Discount सबको कराना है कि नहीं? So 55 into 0.8. 55 into 0.8, I'm getting 44. And 65 into 0.71. is 46.15. So 46.15 plus 44, 90.15. PV outflow 90 into 0.89, 80.
0.1 minus 90.15. I'm getting an NPV of 10.05 positive. And if NPV is positive, project will be taken up. And this becomes an automatic selection. Project D. Lena hi lena hai. Ab hamari kahani kahan pe atkegi? Project A, B, C and E ke beech mein. So we are going to select the project which will give you the best PI. So ranking hume PI pe leke aana hai. But in sab ka pehle mujhe kya calculate karna padega? NPV. Correct hai ki nahi? So first one. Project D ho gaya. NPV of project A, B, C, E. Char project ka NPV nikal raha hu main. A, B, C and E. Correct? So calculation goes like this. First one, project A ka PV inflow. And what are the PV inflows that we have? Have a look at the question and tell me, inflow kya hai project A ke? 35, 35, 20. 35 into 0.89. 35 into 0.8 and 20 into 0.71, I guess. Am I correct? 35, 35, 20. Too good. Chalo, 35 into 0.89. I'm getting 31.5. 31.15. 35 into 0.8. 28. And 20 into 0.71, 14.2 total plus 28 plus 31.15, 73.35 minus PV outflow. Project A ka outflow, I guess, first year pe 70, sif 70. So we have got 70 into 1 is equal to 70. So I'll get an NPV on this project, that is project A, at 3.35. NPV ke baad profitability index, that is inflow divided by outflow, divided by 70, 1.048 ka profitability index. और इसके नीचे हम लोग लिखेंगे रैंक. रैंकिंग आएगी बाद में, बट दिस इज प्रोजेक्ट ए का कैलकुलेशंस. आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? टू गुड. प्रोजेक्ट बी के कैलकुलेशंस नाउ. हैव अ स्लो लुक एट दैट. फर्स्ट और सेकंड ईयर में तो पैसा जा रहा है. थर्ड ईयर में आई एम गेटिंग 45 एंड नेक्स्ट ईयर में आई एम गेटिंग 55. सो 45 एंड 55. 45 इंटू 0.8, 55 into 0.71. Chalo, 45 into 0.8 is 36. 55 into 0.71 is 39.05. In dono ka total plus 36, 75.05. And PV outflow, do saal outflows hai yahan pe, 40 and 30. So 40 into 1, 40. 30 into 0.89, if I'm not wrong. 30 hai na guys? 30 into 0.89. So 30 into 0.89, 26.7. Total 66.7. 75.05 minus 66.7. NPV of 8.35. And PI, 75.05 divided by 66.7. 1.125, that's PI. Ranking iske baad follow hogi. This is project A, this is project B, this is project C ka calculation kar raha hu main abhi. First year 50, 60 ja raha hai, 70, 80 aa raha hai. So 70 into 0.8, 80 into 0.71, 70 into 0.8, 56. 80 into 0.71, 56.8.
plus 56, 112.8, and outflow 50 and 60. So 50 into 150, 60 into 0.89. 60 into 0.89 is 53.4 plus 50, 103.4 minus 112.8, NPV 9.4 positive, 112.8 divided by 103.4, 1.09. Too good. And final project is E. This is how the calculations will go on. Are you understanding, everyone? Pakka na? Okay. Last calculations karte hai E ka. So project E pe 60 ja raha hai, A ki. 60 into 1 is 60. And what are you getting? 20, 40, 50. 20 into 0.89, 40 into 0.8, 50. Into 0.71, 20, 40, 60, 20, 40, 50, correct. So 20 into 0.89, 17.8, 40 into 0.8, 32, 50 into 0.71, 35.5, plus 32, plus 17.8, 85.3, minus 60, 25.3. That's your NPV. NPV ka calculation hum niche kar rahe hain. So 25.3. Chalo. PI 85.3 divided by 60 is equal to 1.42. Got this? PI निकाल दिया हम लोग ने. अब रैंकिंग करते हैं हम लोग. फर्स्ट का 1.048, 1.125, 1.09, 1.42 चारों के रैंकिंग है. पहला रैंक प्रोजेक्ट बी को रैंक 1, 1.125 हाईएस्ट. इनफैक्ट इससे भी हाईएस्ट, 1.125 से हाईएस्ट आई एम गेटिंग 1.42, दैट इज प्रोजेक्ट ई. सो प्रोजेक्ट ई विल बी रैंक 1. प्रोजेक्ट बी विल बी रैंक 2, 0409. Project C will be rank 3 and project A will be rank 4. Clear? Ab limitation kya hai bhulna mat. We have got 1,10,000 max. So project selection pe jata hai. Project rank outflow NPV. And the question said that projects are divisible. Yes or no? Yes, they said all projects are divisible. So now if they say that all projects are divisible, kaun sa project aap sabse pehle loge? Project E rank 1, 60 lakhs ki zarurat hai. Rank 1, project E, outflow 60 lakh. Aur wo hume NPV de raha hai 25.3 ka. 25.3 का NPV एकदम करेक्ट. सेकेंड रैंक 2 इज B. सो रैंक 2 इज प्रोजेक्ट नंबर B. हमें 40 लाख चाहिए, याद रखना 40,000 चाहिए. हमारे पास 1,10,000 मैक्स है. इसका NPV इज 8.35. Rank 3 is project number C. But project number C के लिए हमें first year में 70,000 की जरूरत है. 70,000 first year में. But I don't have that 70,000 guys. मेरे पास 1 lakh तो चला गया, मेरे पास सिर्फ 10,000 बचा है. But that's what they said, that projects are divisible. Boss, now if the projects are divisible, I can pick up this project in the part also. So rank 3 Project C, मैं सिर्फ 10 lakh invest करूंगा. That is 10,000, not 10 lakh. Out of 70,000,
is equal to 1/7 of the project I'm doing. 1/7 तो मेरा NPV भी यहां पे 1/7 ही आएगा. इस प्रोजेक्ट का NPV था 9.4. सो आई एम सेइंग 9.4 इंटू 1/7. क्लियर है कि नहीं? 9.4 डिवाइड बाय 1.7 सॉरी इंटू 1/7. 9.4 इंटू 1/7 इज इक्वल टू 1.343. क्लियर? चलो 25.3 प्लस 8.35 प्लस 1.343 आंसर कम्स टू 34.99. दैट इज 35 का एनपीवी ऑफ 1,10,000. दैट्स द आंसर. दे सेड इन द क्वेश्चन विल योर आंसर बी डिफरेंट इफ द प्रोजेक्ट्स आर नॉन डिविजिबल. तो इफ द प्रोजेक्ट्स आर नॉन डिविजिबल मैं सी पे इन्वेस्ट ही नहीं कर पाऊंगा और सी को अगर स्किप कर दूंगा तो ए पे जाऊंगा, ए पे भी इन्वेस्ट नहीं कर पाऊंगा. सो आई कैन इन्वेस्ट ओनली 60 and 40 इन दैट केस. और यहाँ पे तो कोई फिक्स रेट ऑफ रिटर्न भी नहीं दिया, तो पॉसिबल नहीं होगा सिर्फ दो प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करोगे. एंड लेट्स नॉट फॉरगेट, सो व्हाट आर वी इन्वेस्टिंग फाइनली? इन्वेस्टमेंट्स इन प्रोजेक्ट ई, इन प्रोजेक्ट बी, 1/7 इन सी एंड प्रोजेक्ट डी जो ऑटोमेटिक सिलेक्शन था आपका. सो डोंट फॉरगेट वी आर इन्वेस्टिंग इन ई, वी आर इन्वेस्टिंग इन बी, वी आर इन्वेस्टिंग 1/7 इन सी एंड वी आर ऑल्सो इन्वेस्टिंग इन प्रोजेक्ट नंबर डी. आई यू अंडरस्टैंडिंग इट गाइस? दिस इज ऑल अबाउट प्रोजेक्ट रेशनिंग. और हम ज्यादा प्रैक्टिस नहीं करेंगे बिकॉज आईपीसीसी लेवल पे इतना प्रोजेक्ट रेशनिंग यूज नहीं होता है. अदरवाइज वी कैन गो अहेड विद दैट. बट एनीवेज आप ये कॉपी कीजिए और उसके बाद हम लोग एक लास्ट क्वेश्चन करते हैं इस चैप्टर का, दैट इज नोन एज MIRR का बेसिक. बट पहले आप ये कॉपी कर लो राइट फ्रॉम द स्टार्टिंग. क्लियर?
So are we done with question number 34? That was on capital rationing. Chalo, ek last question, ek alag sa concept hai. That is known as MIRR, Modified Internal Rate of Return. Have a look at this question. An investment of rupee 4 lakh yields following cash flows. Determine MIRR if the cost of capital is 10%. Year 1, 2, 3, 4, 5. And cash flows after tax 80, 90, 150, 1 lakh and 1 lakh. MIRR calculate karne ko kaha. मैं पहले ये क्वेश्चन का आई आर आर कैलकुलेट करके दिखाता हूँ आपको और फिर मैं आपको समझाऊंगा एम आई आर आर क्या. हैव अ लुक. इयर्स 1, 2, 3, 4, 5 कैश फ्लोज दे हैव गिवन टू यू इज 80, 90, 150, 1 lakh एंड 1 lakh. IRR बहुत पहले कॉन्सेप्ट किया था हम लोग ने, अभी रेगुलर बहुत क्वेश्चन से आया नहीं है. बट IRR इज अ कॉन्सेप्ट विच सेज दैट वी नीड टू कैलकुलेट समथिंग दैट इज नोन एज वॉट अ रेट एट विच NPV बिकम जीरो. सो आई विल हैव टू वर्क ऑन अ रेट वेर NPV इज पॉजिटिव वंस एंड ऑन अ रेट वेर NPV इज नेगेटिव. सो पहले 10% डिस्काउंटिंग फैक्टर पर काम करते हैं. Discounting factor at the rate 10%. So first 1.1 divide 0.909, 0.826, 0.751, 683, 621 DCF at the rate 10%, huh? So 80,000 into 0.909. Chalo, 90,000 into 0.826. 74,340. Too good. 1,50,000 into 0.751. 1,12,650. Next one is 68,300 and 62,100. Sabka total kijiye sir. 72,720. 74,340. 1,12,650. 68,300. 62,100. 3,90,000. 110. Correct hai na ekdam. 3,90,110. This are DCF at the rate 10%. PV outflow 4 lakh. So negative NPV minus 9,890 negative. तो हमें एक negative NPV तो मिल गया, that is 9,890 पे. हमें एक और positive NPV चाहिए. तो पॉजिटिव एनपीवी एट द रेट, लेट्स से ये नेगेटिव था 10% पे, डीसीएफ एट द रेट 8%, और यू कैन इवन टेक इट एट 9% गाइस. चलो 1.09 डिवाइड इक्वल टू, वेरी गुड. नेक्स्ट 842 हो जाएगा. नेक्स्ट 772. नेक्स्ट 708. 650 हो जाएगा. चलो मल्टीप्लीकेशन DCF. गिव मी द आंसर एट द रेट ऑफ DCF नाउ. फर्स्ट वन 80,000 इनटू 0.917. 90,000 into 0.842, 75,780. Next
1,50,000 × 0.772 1,15,800 70,800 65,000 चलो टोटल कीजिए फोर लैख सेवन फोर्टी करेक्ट है सो माइनस 4 लाख करेंगे तो 740 पॉजिटिव आ गया आपका आंसर 740 पॉजिटिव नाउ व्हाट इज 740 पॉजिटिव एनपीवी सो एट 9% वी आर एट 740 पॉजिटिव एंड एट 10% वी आर 9890 नेगेटिव इन दोनों के बीच में कहीं अपना आईआरआर है तो आईआरआर will be lower rate plus positive NPV divided by summation of NPV into difference of rate lower rate 9% positive NPV plus 740 divided by summation of NPV 740 plus 9890 10,000 630 multiplied by the difference of rate is 1 so divide +9 yes 9.07% aa raha answer kya mila 9.07% hum logo IRR internal rate of return Now, how does it go about doing this? Now, what is this 9.08%? Is ye project ko kaise dekhte hain? Thoda bahut alag lagega jo starting se hum log kar rahe hain. Kya karte hain hum log NPV nikalne ke liye? Now, for example, ye project 5 saal ka hai. Year 1, 2, 3, 4, 5. Year 1, 80, 90, 150, 100, 100. और हमारा कितना पैसा गया है यहाँ पे 400 अभी हम प्रोजेक्ट का एनालिसिस करते हैं सो एनपीवी फॉर एग्जांपल लेट्स से मैं एनपीवी निकाल रहा हूँ 10% तो हम क्या करते हैं 10% एनपीवी निकालने के लिए वी डिस्काउंट दिस बाय 1 ईयर डिस्काउंट दिस बाय 2 ईयर्स बाय 3 ईयर्स बाय 4 ईयर्स बाय 5 ईयर्स दैट्स व्हाट वी डू बट प्रैक्टिकली एक्ट एक्चुअली क्या होता है पता है क्वेश्चन के मतलब प्रोजेक्ट के अंदर फर्स्ट ईयर की कहानी बता रहा हूँ मैं तो 80 ऑफ द कैश फ्लो दैट वी गेट वी डोंट रिमूव इट फ्रॉम द प्रोजेक्ट अगर हम यहीं पे निकाल दें उसे तो प्रोजेक्ट आगे चलेगा ही नहीं ये तो प्रोजेक्ट में फिर से री इन्वेस्ट होगा सो फर्स्ट ईयर का कैश फ्लो जो 80 बोल रहा है इट विल बी री इन्वेस्टेड इन टू द प्रोजेक्ट दैट मीन्स आई विल इन्वेस्ट दिस फॉर द नेक्स्ट 4 ईयर्स टू कम एंड देन दिस फॉर 3, 4, 2, 4, 1 and all these cash flows will be discounted back to the first year ताकि हम उसे compare कर पाए actually this is how the projecting takes place practically so क्या हो रहा है पता है ये 80 project के अंदर 4 साल लगता है और फिर हम उसको discount करा के 5 साल से पीछे लेके आते हैं so 4 years ahead 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 years back 1, 2, 3, 4 साल आगे 1, 2, 3, 4, 5 साल पीछे पुल बैक करके आते दिस इज हाउ द प्रोजेक्ट इज रनिंग प्रैक्टिकली तो हमने शॉर्टकट सिखाया आपको कि आप पैसे को आगे मत भेजिए और फिर उसे 5 साल पीछे मत लेके आइए 4, 1, 2, 3, 4 negated 1, 2, 3, 4 negated तो उसे सिर्फ 1 साल से पीछे लेके आइए आप 4 साल आगे 5 साल पीछे अगर एक ही रेट्स हो रहा है तो एक ही साल पीछे लेके आए दैट्स व्हाट वी वर डूइंग 1 ईयर बैक सेम अगर मैं प्रोजेक्ट सेकेंड ईयर की बात करूं सो व्हाट्स हैपनिंग सेकेंड ईयर का कैश फ्लो 1, 2, 3, 3 साल आगे जाएगा और 5 साल पीछे आएगा 5 साल पीछे लाने की जगह पे 3 और 3 कैंसिल कर देता है सिर्फ 2 साल पीछे लेके आते दिस इज व्हाट वी वर डूइंग हमारा कैलकुलेशन हम ऐसे कर रहे थे अब IRR क्या कहता है अ रेट एट विच NPV विल बिकम जीरो मतलब दिस कैश फ्लोज जो आएंगे वहां पे जीरो कहां दिखेगा आपको इफ आई जस्ट रब दिस आउट जो हम बता रहे थे आपको
एंड वी पुल दिस बैक अप नाउ, ईयर वन, ईयर टू, ईयर थ्री, ये एक रेट निकालते हैं जहां पे ये जीरो हो जाए. सो क्या हुआ पता है, प्रैक्टिकली हमारा IRR निकला 9.07%. नाउ डिसएडवांटेज दैट हम लोग अज्यूम कर रहे हैं कि ये जो पैसा है, ये पैसा 89.07% पे इन्वेस्ट हुआ और यही पैसा हमने 10% 9.07% से पुल बैक किया. सो री इन्वेस्टमेंट इज हैपनिंग एट द सेम रेट एज द IRR. बट प्रैक्टिकली द मनी दैट वी जनरेटेड और द कॉस्ट ऑफ द कैपिटल इज नॉट इक्वल टू IRR. इसीलिए हम लोग ने बीच में डिस्कशन भी किया था कि NPV अच्छा है, IRR अच्छा है. वी ऑलवेज सेड दैट IRR इज अ बेटर क्राइटेरिया टू सिलेक्ट द प्रोजेक्ट, नॉट NPV. NPV इज अ बेटर क्राइटेरिया टू सिलेक्ट द प्रोजेक्ट, नॉट IRR. येस और नो? बिकॉज री इन्वेस्टमेंट इन IRR, इट इज अज्यूम दैट मनी इज री इन्वेस्टेड एट वॉट रेट, एट द रेट ऑफ IRR. और फिर उसका डिस्काउंटिंग हम कोई और रेट से करते. कॉन्सेप्ट समझ रहे हो आप? यहां पे हमें MIRR, IRR का डिसएडवांटेज निकालने के लिए बनाया गया. तो यहां पे हम अज्यूम करेंगे द मनी दैट इज री इन्वेस्टेड इज नॉट री इन्वेस्टेड एट IRR, इट्स री इन्वेस्टेड एट COC, दैट इज कॉस्ट ऑफ कैपिटल. मतलब पैसे को आगे लेके जाएंगे एट COC और फिर डिस्काउंट कौन से रेट से करेंगे तो हमें IRR मिलेगा. MIRR is one step better than IRR. See the calculation that I am doing here now. First one, these are your cash flows. So I am investing 80 for, or this 100 ek hi saal ke liye, 1 year, 2 year, 3 year, 4 year. See the cash flows that I am trying to get now. Usko pehle aage bhejenge hum log. So 100 into 1 is 100. COC is 10%. This 100 into 1, because ye to invest hua hi nahi, to 100 into 1, investing nahi hua, so it's 100. Second, 100, this one, into 1.1. Kyun 1.1? Because isko humne 10% pe reinvest kiya, ek saal ke liye. To 100 rupee invest kare, 10 rupee ka interest milega, to 100 plus 10%. So 100 plus 10% is nothing but 100 into 1.1. That comes to how much? 110. Achha, this 150, 10%, 10%, do bar. So don't say 20%, not a simple rate of interest. Compounding lagega. 150 ek saal ke liye 10% pe hoga. So 150 plus 10% karoge aap. So 165 aega. 165 plus 10%, or what am I telling you? It's 150 into 1.1 square. कैलकुलेट करो. चलो 150 इंटू 1.1 स्क्वायर, ₹1,81,500. ओके, सिमिलरली 90 इंटू 1.1 रेज टू क्यूब, 10% 10% 10% 3 बार, सो इट्स 1.1 क्यूब. Now 1.1 into 1.1 into 1.1, I'm getting 1.331 into 90. My cash flows will be, calculation karta hu main fir se, 1.1 1.1 1.1 into 90,000, I'm getting it 119,780. Correct? This is what I'm doing. This is 100. This is 110. That means 1,10,000. Zeros add karte ja raha hu main. This is 181.5. This is 119.78. Cash ko aage bhej rahe. Fir hum ek discount rate nikalenge yahan se piche lane ke liye, which will be equivalent to 400. 80, 10, 10, 10, 10. That means 80 into 1.1 raised to 4. Yahan pe investment na 10% pe ho raha hai. Reinvestment is not taking place at IRR. जो अब तक आप IRR कर रहे थे वो गलत था. MIRR is a better version. So 1.1 into 1.1 into 1.1 into 1.1 into 80,000. 117,128. Total कर दीजिए सर आप.
प्लस 119,780 प्लस 181,500 प्लस 1,10,000 प्लस 1,00,000 आई एम गेटिंग एन आंसर ऑफ 6,28,408. दिस इज द मनी स्टैंडिंग आफ्टर 5 ईयर. इसको डिस्काउंट करा के लेके आना है 5 साल के लिए और हमारा अमाउंट कितना आना चाहिए 4 लैक्स. सो लेट्स से इसको अभी खींच के लिए कहते हैं हम लोग 5 ईयर्स के लिए. सो डिस्काउंटिंग लेट्स से 10% अज्यूम करते हैं. DCF एट द रेट 10%. फैक्टर कौन सा लगेगा? 1.1 डिवाइड 5वें साल का फैक्टर 1, 2, 3, 4, 5 कितना आ रहा है? 0.621 मल्टीप्लाइड बाय 628,408. आई एम गेटिंग 390,191.9. दैट इज 390,192 इनफ्लो. वेर इज आउटफ्लो इज 4 लैक्स माइनस 4. दैट गिव्स मी 9808. क्या नेगेटिव? अच्छा, DCF एट द रेट 9%. 1.09 डिवाइड 1, 2, 3, 4, 5 0.650 मल्टीप्लाइड बाय 628,408. माइनस 4 लाख 8422 4 लाख 8422 पॉजिटिव आ गया. सो एट 9% वी आर पॉजिटिव, एट 10% वी आर नेगेटिव. सो IRR अपना सेम फॉर्मूला, और आई वुड रादर से दिस टाइम इट्स MIRR इज इक्वल टू लोअर रेट 9% प्लस पॉजिटिव NPV 8422 डिवाइडेड बाय द समेशन ऑफ NPV दैट इज 8422 प्लस 9808 18230. Are we clear with that one? Multiplied by the difference of rate is only 1. So divide by 8422 plus 9.46%. What is 9.46%? IRR. MIRR, not IRR. This is MIRR. IRR कितना परसेंट दिख रहा था? 9.07. Because वो 9.07 क्या assume कर रहा था? कि पैसा 9.07 से आगे जाएगा, 9.07 से पीछे आएगा. पर एक्चुअल कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या है आपका? 10%. तो पैसा आगे कितने से जाना चाहिए? 10. और फिर उसको कितने परसेंट से डिस्काउंट कराया हम लोग ने? 9.46. MIRR इज 9.46. आर वी क्लियर विद दैट वन? थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड फैक्टर है, बट एक बार और देखोगे तो प्रैक्टिस हो जाएगी. गॉट दैट? टू गुड. विद दिस वी एंड दिस टॉपिक गाइज, एंड वी विल टेक अप विद द नेक्स्ट टॉपिक टू